Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear Mr. Khader Rehman Sahab, distinguished speakers, ladies and gentlemen, ministers, secretaries, members of the different faculties of Rajam Kashmir universities. My speech will be in two parts, one in English and the other one in Urdu. First of all, I want to narrate something to Mr. Tandon. We had a Tandon family living about 14 miles towards Srinagar, across the river Jhelum. They had very good relations with my in-laws. After they migrated in 1947-48 to Jammu, but they came on 2005 on 5th of October. We received them, and they were two brothers. Basti Ram Tandon, and the other one was Jagdish Lal Tandon. Basti Ram was the elder one, elder brother. And Jagdish Lal was very eager to go to my in-law's house to offer condolences on the death of my father-in-law, but they had some relatives who had changed their religion. They were very eager to receive him and to take him to their house. And I said that I will take you to on 8th of October. And in the morning, this quake struck, and Basti Ram Tandon died there in his house where he was born, from where he had to migrate. And I want to say to you that we are ashamed that some tragic events happened on this side and that side. Lot of innocent people were killed. We should bury that old enmities with each other, and we should always look as the people of state of Jammu and Kashmir, whether it's a Muslim, Hindu, Sikh or Buddha, anyone. It's the struggle of people of Jammu and Kashmir. It's not struggle of Muslim, Hindus or someone else. It's a struggle of the people of Jammu and Kashmir. I congratulate the Institute of Policy Studies and Policy and Research Forum, Jammu Kashmir, for organizing this seminar at Muzaffarabad. And I also am very grateful to Dr. Khalid Saab, the IPS, what the IPS has done for us. And inshallah, this partnership will inshallah flourish more in this cause of the Kashmir issue. Muzaffarabad is not only the capital of Azad Jammu Kashmir, but is also the capital of government, which is representing the whole state of Jammu Kashmir. I welcome all the speakers and guests, especially the speakers from other countries. This is a difference between Indian occupied Jammu and Kashmir and Azad Kashmir. You can freely move here, can interact with common people and enjoy all fundamental rights, but as far as Indian occupied Kashmir, you are not allowed to do this. This is a difference between occupation and administration. Ladies and gentlemen, our government is committed with the freedom of Indian occupied Jammu and Kashmir. International community is interested to listen to the voice from Muzaffarabad. I am saying again and again, unless you do not have a Kashmiri face, I don't see that you can get anything from outside world. You need, because the people of Kashmir are the principal parties. They have to decide their future, not India and Pakistan. So you need a Kashmiri face. We have established Policy and Research Forum, which is the only think tank based in Muzaffarabad, to project the voice of the people of Jammu and Kashmir. Indian occupied Kashmir is heavily militarized zone of the world. There are about 1:7 ratio of occupation forces and civilians. From January 1989 to October 31, 2019, in IOJK, around 96,000 Kashmiris have been killed. 23,000 women have been widowed. More than 11,000 women are raped, and about 100,000 children who are now orphaned. And there are a lot of people who have been blinded by their pellet guns, boys and girls. Have you ever heard the story of those two beautiful girls from that part, which has been with the Al Jazeera TV?
India had enforced draconian laws like Armed Forces Special Power Act, Public Safety Act. And with this Public Safety Act, you can put any person for 2 years without any charge. When this period comes to an end, detention period, they come out, then they again put them in for another 2 years. This is, I'm saying, their tactics in that part of Kashmir. And I'm warning that they are, God forbid, that they are planning to hang Yasin Malik also on the charges of those killing of four Air Force officers. It is there that they want to hang Yasin Malik. They have hanged Gulbat, and now they want to hang Yasin Malik too. Since July 2016, due to pellet, more than 10,000 have been injured. 147 young people have lost total eyesight, including 17-month-old Haba. More than 10,000 cases of enforced disappearances were reported in the last 30 years, about 6,000 unmarked mass graves identified in six districts. From 3 months, AJK is under complete siege. There is a complete communication blockade, media gag, shortage of food and medicine. Indian government had unlawfully, immorally and democratically abrogated Article 370-35 to change the demography of the state. As far as 370 is concerned, we use this, but there is nothing for the people of Kashmir in 370. The basic thing is that 35A, which they want to change the demography of the state. Because before this 5 of August, there were about 196 articles. They were removed from this Article 370 when this was incorporated in Indian Constitution. There was Prime Minister, there was a Sadr-e Riyasat, means the President. But I think in 1965 the Sadr-e Riyasat was changed as the Governor, and then the Prime Minister was again changed in the end of this Chief Minister. People of Jammu and Kashmir are demanding the right to self-determination, which is promised not only by the India and Pakistan, but also by the international community through various UN resolutions. Indian forces are violating ceasefire line and targeting civilian population, hospitals and schools. In the last 10 months of this year, due to Indian shelling, 53 people were killed, 246 injured, 496 houses, 52 shops were damaged, and 83 cattle heads perished. This is on the side of the line of control. In the last 30 years, almost 2,700 civilians have lost their lives due to the Indian shelling in Neelam Valley. 2,700 people have lost their lives only in District Neelam. People of Azad Jammu Kashmir are enjoying all civil liberties and human rights in Azad Jammu Kashmir. I can challenge that there is no political prisoner in the AJK, in any jail. I want to challenge this international community. They should come here in Azad Kashmir. They should visit every jail in Azad Kashmir. You will not find a single political opponent of propagating any ideology in Azad Kashmir. Pakistani government has empowered the people of Azad Jammu and Kashmir through 13th Amendment in Constitution of AJK, because Pakistan is the signatory of this UN resolutions, UNCEP resolution, and they have a lot of legal and responsibilities with them. For that, I have written this, that through 13th Amendment. Whereas Indian government snatched even identity of the Indian occupied Kashmir through constitutional amendments, writers and scholars should also highlight these differences between the two parts of state, Jammu and Kashmir. Struggle for right of self-determination in IOJK is completely indigenous. The people of Indian occupied Kashmir are demanding the just right of self-determination. UNCEP resolution of 13 August 1948 and the 5th of January 1949 are the agreements between India and Pakistan, and both countries are bound to implement them. Kashmir conflict is not a bilateral issue between Pakistan and India. People of Jammu and Kashmir are the necessary party to this conflict. United Nations also a party to this conflict. In 1949, ceasefire was agreed and ceasefire line was marked between the two parts of the state of Jammu and Kashmir by the intervention of the United Nations. Now it is the responsibility of the United Nations and international community to resolve this conflict. Ladies and gentlemen, our struggle for freedom and right of self-determination could not be suppressed by Indian oppression or constitutional arrangements.
We have lost more than 500,000 lives from 1947 for this freedom struggle. We shall fight till our last breath. This is the commitment of every Kashmiri. The Jammu and Kashmiri conflict is a threat to the regional peace and stability. International community should hear the voice of the people of Jammu and Kashmir. Writers, scholars, and human rights activists should raise voice through their writings and lectures. Kashmir is also a human being like the people of any other region. Our rights should also be respected as human rights. We also love peace and stability, and peace is not possible without the resolution of Kashmir conflict, according to the will and the wishes of the people of Jammu and Kashmir. Thank you. And now I will, if you allow me some time, Dr. Saab, so that I can... ये जो कश्मीर का मसला है जी, ये मिस्ड अपॉर्चुनिटीज़ का केस है बेसिकली। ये अपॉर्चुनिटी को मिस किया गया इसके लिए, और उसका नतीजा ये 5 अगस्त 2019। अब यह है कि उसने कहीं करना क्या चाहता है 5 अगस्त पर? बेसिकली वो कश्मीर की आइडेंटिटी चेंज करना चाहता है, बेसिकली जबान, उनका कल्चर। कल्चर से मैं आज कह रहा था कि वाजवा पता नहीं 10 साल के बाद आपको उधर हरियाणा का और पंजाब का खाना खाना पड़ जाए, कश्मीर में आपका ड्रेस ही तब्दील हो जाए। ऐसा ही होता है, ऐसा होता है दुनिया में। वो ये करना चाहता है, वो इंडियनाइजेशन करना चाहता है। एक मैं गुजारिश करूँ कि कांग्रेस पर बीजेपी में कोई फर्क नहीं है, मेरी बात याद रखें। कांग्रेस इंडिया का फेस है और बीजेपी इसका माइंड है। ये आपका क्या ख्याल है, वो जो उसका इंदिरा गांधी का नवासा है वो हफीज खुरादी के हक में गया था श्रीनगर? तो वैसे एक होता है उनका, उनकी पार्टी की शाख भी है वहाँ पे, वैसे दिखाने के लिए बड़े ऐसे वैसे सवाल ही। जितना कत्लेआम कांग्रेस के ज़माने में हुआ कश्मीर के अंदर या मुसलमानों का हिंदुस्तान के अंदर, इतना बीजेपी के ज़माने में नहीं हुआ। तो ये मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ कि आपको अपने आप पर तकिया करना पड़ेगा, न P5 पर। ठीक है वो दुनिया का एक निज़ाम चलता है, उसमें आपको लोगों की मदद चाहिए, लेकिन जब तक खुद अपनी टांगों में जान नहीं डालेंगे कुछ भी नहीं होगा। और ये बड़ी, सबसे बड़ी जिम्मेदारी आज़ाद कश्मीर के लोगों की है और डायस्पोरा की। मेरी तो ख्वाहिश जो है, कोशिश ये है कि आज़ाद कश्मीर को डायस्पोरा को इकट्ठा करूँ। मुझे बखुदा अकेला चला मैं ऊपर अपराडे से, जो हमने रखा है इधर ब्याज जो बनाया है अपना, वो चौक अपना लाल चौक, अकेला निकलना पड़े वो मेगाफोन पर मैं चलूँगा सारे बाजार में, लोगों को उठो खड़े हो क्या हो गया आपको, यानी और कौन उनकी मदद के लिए आएगा? हम ही हैं और कौन? आप खड़े होंगे तो पाकिस्तान की हुकूमत भी खड़ी होगी, अगर आप खड़े नहीं उन्होंने नहीं खड़ा। और ये मैं आज़ाद कश्मीर के लोगों आपको बता देना चाहता हूँ, वो सरदार अब्दुल खान साहब की बात के कार कुछ बातें और हैं आज मैं वो कहना नहीं चाहता, लेकिन उन्होंने ये कहा था एंड में कि एक बड़ी बात याद रखना, आज़ाद कश्मीर की आबादी और रकबा पाकिस्तान के कई अजला से कम है, तो ये जो इज्जत आपको मिली है ये नहीं रहेगी अगर उस कश्मीर का हिंदुस्तान, अगर हमने उसको छोड़ दिया। ये मेरी बात याद रखें। बात यह है कि ये जो देखिए ना, मतलब है हम नहीं कर पाए। मैं अब मुसीबत क्या है, वो बात करे आदमी तो उसको लोग मुखालफत कह लेते हैं। अच्छा एक ये भी बड़ा प्रॉब्लम है, हमारी अपनी पार्टी है पाकिस्तान में, एक और पार्टी है, कश्मीर के वाले से मेरी कोई पार्टी नहीं है, वो लीग हो PTI हो कोई पार्टी हो, मेरे नज़दीक हमारी कोई पार्टी नहीं, मेरी है ही कोई नहीं उस बारे में। लेकिन जो बात हुई वो धोखे में मारा उधर उसने ट्रंप, उसने मोदी ने कि मैं करवाऊंगा, वो उसने ट्रंप को कहा, वो चाल थी एक एक, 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 एक जाल फेंका उसने कि ट्रंप करेगा अपना ये मशहूर करेगा जी, क्या कहते हैं ये सालसी करेगा। भुट्टो ने अपनी किताब में लिखा था मिथ ऑफ इंडिपेंडेंस में कि पाकिस्तान को कभी भी, हम उससे नजरियाती खिलाफ शदीद था, लेकिन उसने जो बात लिखी कि कभी अपने मामले में अमरीका को हिंदुस्तान का मान लो, कभी अमरीका को सारा सामना ना, वो हिंदुस्तान का साथ देगा। हम आए इधर, हमने कहा इधर नारे लगे इस्लामाबाद, मैं उधर बाहर था, हमने वर्ल्ड कप जीत लिया 92 का,
وہ ہندوستان چاند پر جا رہا ہے یہ ورلڈ کپ کو رو رہے ہیں کرکٹ کے, یعنی کیا مذاق بنایا اس ملک کے اندر. اس طرح قومیں کھڑی ہوتی ہیں, اس طرح قومیں آگے بڑھتی ہیں. کیا کرکٹ ہے, ہر چیز میں لگ گیا. میری پتہ نہیں وکٹ مضبوط ہے, جو سیاستدان کو دیکھ, سیاستدان تو آئی کوئی نہیں, جو کل کر آ گیا وہ بھی کہتا بھائی سیاستدان, وہ بھائی سیاسی کارکن کو اپنے آپ کو, وہ سیاستدان کو مذاق کا لفظ بننا. کون ہے سیاستدان پر, ایک بھی نہیں ہے. جس کو نہیں اٹھتا وہ کہتا ہے میں مشرف رشید بھی کہتا ہے میں سیاست, فواد چودھری بھی کہتا ہے میں سیاستدان, کوئی ہمارا بھی کہتا ہو کہ میں سیاستدان. وہ پہلے پتہ کرو سیاست کے معنی کیا ہے, اس لب کے معنی کیا ہے, پھر بات کرو. وہ میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں وہ لے آئے اس چال میں, ادھر جناب شادیانے بچ گئے, ادھر اسلام آباد ایئرپورٹ پر ہار چھیرے جا رہے, ایک میں ڈالوں گا, پہلے میں ایک ڈالوں گا, میں آگے 5 اگست میں جو سمرسد کیا. اب وہ کہتا ہے نا آپ کریں میرے ساتھ, یہ امریکہ کو کہتے ہیں ساتھ ہی کریں. مودی نے کوئی اس کی تردید نہیں کی تھی, اگر آپ کو یاد ہو ان کی وزارت خاتیہ نے میں بیان دیا تو مودی نے ایک لفظ کی بھی تردید نہیں کی تھی جو اس نے کہا تھا. اس لیے میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں, اب بات یہ ہے کہ یہ بھی میں عرض کروں آپ کا, یہ کوئی ہمارا انٹیلیجنس فیلئر نہیں تھا. بعض لوگوں کا خیال یہ ہے انٹیلیجنس فیلئر نہیں تھا, یہ پرائرٹیز میں کشمیر کو پیچھے کرنے کا مسئلہ تھا, پتا تھا سب. لیکن جو بنانے والے اوپر ہیں, جب آپ پرائرٹی میں اس ایشو کو پیچھے لے جائیں تو پھر ایسا واقعات ہو جاتے ہیں نا. اس وقت وہ آئے تھے امریکہ سے, افغانستان, روس, ادھر کیا بلا چل پڑا, پاپولیشن سپورٹ فنڈ دوسرا تیسرا سارے اس طرف لگ پڑے, اور دوسرا قوم ڈیوائڈ تھی, آج بھی ڈیوائڈ ہے. اور مودی نے اسی ٹائم کو مناسب سمجھا کہ آپ ادھر یہ کام کریں گے. اس نے اپنی طرف سے بالکل وہ جس طرح وہ سوچ بچار کر کے اس نے یہ کام کیا, ایسے نہیں کیا اس نے. اور یہ بھی میں آپ کو کہتا ہوں مودی اکیلا نہیں ہے, مودی ایک فرد ہے, اس کو آگے رکھا ہوا ہے کہ یہ دنیا کی سب سے بڑی ڈیموکریسی تو میں نہیں کہتا, لیکن الیکشن کے ذریعے جو حکومت بنتی ہے اس کا یہ وزیر اعظم ہے. اس کے پیچھے ایک سوچ ہے ہندوستان میں, اس کا اب آئندہ کانگریس مقابلہ نہیں کر پائے گی جو مرضی کا آپ کو کہہ لیں. یہ جو ہندوتو ہے نا, یہ اس نے بڑا کام کیا ہوگا. میں ہم ہندو کے خلاف نہیں ہیں, وہ ہمارے بھائی ہیں, وہ بھی انسان ہے بھائی, جو رہتے ہیں کو کیا اس کو قتل کر دیں گے آپ. بلکہ میں ابھی کسی سے کہہ رہا تھا کہ کوئی ایک سوال کرتے ہیں, وہ میرے پاس اس کا جواب نہیں ہے, سیکرٹری صاحب سابق آپ ہی دے دیں یہ دے دیں. اس نے کہا جی آپ لکھتے ہیں اس کو اسلامی جمہوریہ پاکستان, تو ہمیں کیوں کہتے ہیں ہم سیکولر ہوں انڈیا, ہندو ٹم اس میں ہندوؤں کی آبادی زیادہ ہے, تو آپ ہمیں کہتے ہو تم سیکولر بن جاؤ, تو اپنے آپ کو کہتے ہیں نہیں ہم مسلمان ہیں. یعنی کچھ باتیں ایسی ہیں جو سوچ بچار کرنے کی ہوتی ہیں, اس پر دنیا آپ کو دیکھتی ہے. یہ 9/11 کا بیگیج آج تک ہمارے سر سے نہیں اترا, ہمارا ایک آدمی بھی اس میں شامل نہیں تھا. وہ سعودی عربیہ کے تھے لوگ, پیسے والے تھے وہ جو تھے, انہوں نے کیا ہوگا پھنسایا ہمیں ساتھ کم. یہ بات چلی, میں نے اس سے بھی کہی تھی بات کہ فنکشن تھا اسلام آباد میں, IPS ہی کہتے ہیں اس کو, وہ جو کشمیر ہے اس کے ساتھ ہے, وہ جو پارلیمنٹیرینس کا انسٹیٹیوٹ ہے جی, پپس, وہ انہوں نے سینیٹر اپنے ہمارے یہ مشاہد خان سید صاحب نے بلایا تھا, ادھر وہ عراق کا اور اس کا سیریا کا اور اس کا امبیسڈر بیٹھے تھے اس کا فلسطین کا. وہ میں نے کہا تمہارے صدر نے بھی محمود عباس نے اس کو دیا ہائیسٹ سول اوارڈ دیا اس کو مودی کو, یعنی اس سے زیادہ اور مطلب ہے کیا کش, مطلب ہے یہ میں لفظ بولوں گا, کیا مسلمان بے غیرتی کر سکتے. وہ یہاں مار رہا ہے ادھر سے وہ اس کو دے رہے ہیں, وہ دوسرے جو ہے وہ پتہ نہیں کیا ان کو میں بولوں گا, وہ جو شیخ صاحبان ہیں, ہاں جی وہ. یہ میری بات یاد رکھیں, یہ ہندوستان بڑا ہوشیار ہے, یہ اپنے ہیومن ریسورس پر, یہ جتنی آئل رچ ہے نا کنٹریز ان پر یہ قبضہ کرے گا. یہ 100 بلین ڈالر سعودی عربیہ کو خرچ, اب ہم کیا کر سکتے ہیں. جب میں نے اس سے بھی بات کی تھی, میں نے ادھر وزارت خارجہ سال میں بات کی, آپ ساری دنیا میں نا پھیلانے مسئلہ کشمیر ہے, ہمارے ریسورسز ہی نہیں ہیں. دنیا کے 12-13 ملک ہیں,
ये बात जो चली कि एक मुल्क था उधर हमारे पास उस अपनी लैंग्वेज में बोलने वाला एक भी नहीं था, वो प्रेस काउंसलर खाली टोक्यो में, वो जिस ये मुल्क है वहाँ की उनकी जबान बोलने वाला समझने वाला आपके प्रेस काउंसलर तो होने चाहिए ना वहाँ पे, वो जाकर उनको समझा तो सके उनकी अपनी जबान में, जरूरी नहीं सारे अंग्रेजी बोलते हैं। तो वो जो मैं आपसे कह रहा था कि मैंने ये कहा कि 5 या 3 5 है, जर्मनी है, जापान है, टर्की है, अपना ईरान है, अपना ये वो इंडोनेशिया है, मलेशिया, सऊदी अरेबिया है, और ये यूएई है, एक उसमें अपना बेल्जियम में जो सऊदी अरेबिया का। और इसका इसलिए कह रहा हूँ कि इनको थोड़ा सा रोका जाए, बाज किया जाए, इनमें और क्या करना है, ईरान को इनक्रेज करने की ज़रूरत है मज़ीद, यहाँ हमने बैठ कर काम करना है, यहाँ को फ़र्क पड़ सकता हो। ये हम जाकर जनीवा में बैठ जाते हैं तो न्यूयॉर्क में वहाँ पॉलिसियाँ नहीं बनती है मेरे भाई, पॉलिसियाँ बनती है नेशनल पार्लियामेंट के अंदर, नेशनल कैपिटल्स के अंदर बनती है। आपका क्या ख्याल है, इमरान खान साहब की तकरीर सुनकर तो अमरीका का मुस्तकिल मंदूब वो पाकिस्तान की बात करेगा? उससे तो अपने मुल्क से हदायत लेनी है ना, वाशिंगटन से लेगा वो, उधर काम करने की जरूरत है। और अपने ऊपर से ये जो टैग है ना बहुत सारे, ये उतारने पड़ेंगे हमें, ये इसके लिए कोशिश करनी, मेहनत करनी है। इसमें हमारे जो अलग फल से अमेरिका में जो हमारे डॉक्टर्स हैं वो बड़ा काम कर रहे हैं, हमारा डायस्पोरा उसको लाना है, समझाना है, उसको करीब करना है। वहाँ जाकर अपने उनको सियासी जमातों में तकसीम नहीं करना। अब अपने ये क्या नाम है आपका जी खालसा प्रॉब्लम पता क्या बरतानिया में, मैं जाऊँगा तो राजपूत मेरा इस्तकबाल करेंगे, अच्छा जी सुल्तान महमूद साहब जाएंगे जाट करेंगे, लतीफ अकबर साहेंगे गुजर करेंगे, ठीक है जी, बाकी कौम जो बरादरी है उनकी आबादी थोड़ी है भाई, क्या मजाक बनाया गुजर आप लोगों ने। वो मैं उनको कहता हूँ यार ये जो झगड़े वो इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर छोड़ कर आ दिया करो, उधर ही रखो आज़ाद कश्मीर में, सियासी बुनियादों पर बात करो। उनसे यही मैंने पिछले बार मीटिंग की थी कि एक बयानिया बनाइए, हमें फिक्री इंतशार के शिकार नहीं होना, एक मिनिमम कामत पर इकट्ठे हो जाए। तो मैंने उनको कहा था अगर मुझसे आप पूछेंगे मिनिमम कामन क्या, मैं कहूँगा राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन, इससे स्वाब राय, इस पर किसी को एतराज़ नहीं है। और ये मैं आपको बता दूँ बात, ये जो लोग लारे मरते आज़ादी आज़ादी आज़ादी, ये अशर कराएंगे कुर्दों की तरह कश्मीरियों का, ये मेरी बात याद रखें। उनको उधर तुर्की ने भी मारा, सीरिया ने भी मारा, इराक ने भी मारा, और उसने ईरान ने भी मारा, इधर चीन बैठा वो भी ठोके का है, इधर हमें पाकिस्तान बैठा वो भी लगाएगा, और हिंदुस्तान बैठे, तीनों बैठे हुए हैं ना, 3-8 भी बोल के ये कोई वो बात करो जिससे कोई बात आके बनती हो क्या, आप उधर से बैठे बाहर से बस लिखते रहते। वो मेरा कजीज है राजा मुजफ्फर, रो अभी मैं गया पीछे गया था जल्दी में था, नहीं ये कह रहा खड़ी करो फलाना करो, मैंने कहा यार इस तरह नहीं होता। ये अपने ये बता रहे हैं अपने क्या नाम है उनका, इन्होंने एक बात की गवर्नमेंट ने एग्जाइल की, एक आदमी था देहाती हमारा, वो चला गया मेले में, सर एक दिन तो उस अपनी लोई कम कहते हैं आप कंबल कहते रखा, वो कोई छुपा गया लेगा घूम गया उसके उधर से, वापस आया तो उन्होंने पूछा किसका बेला है, क्या था उसका क्या बेला था, सारा मेरी लोई को छुपाने का बंदोबस्त था, मैं इसे भी ना चला जाऊं जो मेरे पास आया, आप समझे जी। ये आपको क्या पता है, बड़ी बड़े बड़े बड़ा इसके ऊपर इसके इसके वसूल के लिए अभी भी बहुत कुछ कर रहा है इसको ये। अगर आप कभी बैठे हैं मैं आपको 51 से शुरू कराऊंगा ये बात कि इसके लिए कितने लोगों को झगड़ा करना पड़ा इसके लेने के लिए। तो ये मैं आपसे एक ये बात कह रहा था, दूसरी गुजारिश आपसे कह रहा था कि जब इंडिया और पाकिस्तान दोनों जाते हैं जब कोई टेंशन होती है तो ये कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट का केस बन जाता है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान को उस वो नीचे रखा जाए। मुझे चाहिए कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन चाहिए मुझे, आई नीड कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन, आई डोंट नीड कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट बिटवीन इंडिया और पाकिस्तान। उसे क्या होगा, वो इसके मेज के नीचे चला जाता कश्मीर इशू। आप ये जो कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करने का जो एक टूल है दैट इज राइट ऑफ सेल्फ डिटरमिनेशन, एक पुराना टूल है ये एक्सरसाइज हुआ इस तिमोर में हुआ, साउथ सूडान में हुआ, कनाडा में हुआ, नहीं बात बनी उधर अपना इंग्लैंड में, स्कॉटलैंड में नहीं बात बनी,
ईस्ट तैमूर में हो गया, उनका हो गया, पहले मैंने जिक्र किया उसका। तो एक पीसफुल मीन्स है कन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करने के, जंग भी है इसमें कोई शक नहीं, जंग भी एक टूल है कन्फ्लिक्ट रिजॉल्व करने। यूरोप के अंदर जो आज सरहदें बनी हैं मॉडर्न यूरोप की, सारी जंग के नतीजे में बनी, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के नतीजे में, लेकिन यह है कि वो हलाकत की चीज़ें हैं। एक बात मैं आप सर्च करना चाहता हूँ कि ये जो बात चलती है हमारे न्यूक्लियर कन्फ्लिक्ट उसकी, नागासाकी और हिरोशिमा के बाद उनका भी कर ले आप कितना नुकसान हुआ, उससे ज़्यादा तो सिर्फ रवांडा में हुआ था कन्वेंशनल वेपन से, यानी 1 बिलियन लोग। इसलिए यह है कि कन्वेंशनल लड़ाई भी कोई छोटी लड़ाई नहीं होगी। वो अब आपका मिसाइल है, ये इंडिया इस्तेमाल करता है ना मिलान मिसाइल हमारे खिलाफ, लाइन ऑफ कंट्रोल पर करता है वो, हमारे खिलाफ इस्तेमाल करता है वो अपना, वो जो है उसका एम्बिनेशन इस्तेमाल करता है, वो जो क्या कहते हैं जो ऊपर फट जाता है जी, ये क्लस्टर क्लस्टर का जो उसका जो जो उसका उसका जो वो है शेल है उसका गन का, उसका वो जो बफर से करता है जैसे क्लस्टर, वो ऊपर ही जो है वो फट जाता है और नीचे वो तबाही फैलाता है लोगों को। अगर आप जाकर जुमरे में देखें, बाद और जगहों में जाकर देखें कि उसके उस क्लस्टर एम्बिनेशन ने जो है वो, मैं बॉम्ब तो नहीं कहता उसका, क्लस्टर एम्बिनेशन कहता हूँ उसका, ये दो चीज़ें अलग अलग है, ये मिक्स हो जाती हैं। इधर जनाब हमें जिस तरह वो अपने उन्होंने बात की थी, ये हमारे जो डिस्ट्रीब्यूश गेस्ट है इधर से, क्या नाम है इनका, ये गुलगा में उन्होंने बात की थी, ये इसकी कैपिटल की बात की थी, दूसरा तीसरा जी प्रोफेसर राजा, ये IMF क्या है, ये इफेक्टिव क्या है, पाकिस्तान को बांध के रखा है वो कश्मीर के बारे में कोई सख्त किस्म का जो है वो फैसला ना कर पाए, वो नहीं छोड़ेगा आपको। ये इंडिया के भी के कहने पर किया गया है, अफगानिस्तान से ज्यादा अब हिंदुस्तान को इसकी फिक्र है, अमेरिका को इसकी फिक्र है हिंदुस्तान की, वो नहीं निकलने देगा आपको इधर से इतनी आसानी से। और क्या मैं अभी कह रहा था, कोई भी वजीर आजम पाकिस्तान में वो जाकर नहीं कह सकता कि हमें टैक्स लगाने की ज़रूरत है, हम अपनी इकानमी को ठीक करें, टैक्स के बाद तो मुल्क नहीं चलता ना। तो आपने IMF को क्यों आगे रखते हैं कि IMF के कहने पर हम टैक्स लगा रहे हैं, खुद गए ना लोगों के पास जाएं उनको बताएं जी भाई ये मुल्क इस तरह नहीं चल सकता, हमें ये कर रहा है, हम इनके बगैर जो है तरक्की करें, जैसे बताया गया अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पर के जापान ने की इसके बगैर। ये जो हमने कुछ चीज़ें जो हासिल की हैं जिसको वो मुस्लिम बॉम्ब कहते थे, ये वो लोग बाहर गए थे ना, वहीं से लेकर आए थे ना वो आइडियाज़ या वो चीज़ें, इधर से तो कुछ नहीं हुआ था ना, लोकल बाहर से आया था ना एक आदमी, हॉलैंड से आया था, तो उनके बगैर भी हो सकता है जी। दूसरा जो मैं आपसे कहना चाहता था कि ये फिर बेसिकली जो मैं फिर आपकी तरफ आना चाहता हूँ कि जो हमने कोशिश करनी है कश्मीरी गवर्नमेंट चाहिए ना हो, क्योंकि मैं, मेरी माँ श्रीनगर की है, अब प्रॉब्लम ये हो गया कि चूँकि वो फोत हो गई है, नानी मेरी भी, तो अब मेरी ज़बान अटक जाती है कश्मीरी बोलते हुए, जो मेरा ताल्लुक़ तो रहेगा जब तक मैं ज़िंदा हूँ, शायद मेरी औलाद का ना हो सके, इसलिए कि जो मुझे मेरा बाप सुनाता था श्रीनगर के वाक़ात, कश्मीर के वाक़ात, जो मेरी माँ सुनाती थी, मैं तो गया नहीं, हम अपने रूट्स जो है ना वो हमसे वो फिर कल तलाश करने पड़ेंगे। जैसे अमेरिका में जिनको ब्लैक अमेरिकन कहते हैं वो आकर अफ्रीका में अपने रूट तलाश करते हैं, इसलिए ये मैं आपसे करना चाहता हूँ कि वो जो शादी होती है, आपने अगर कहीं से कश्मीरी शादी सही अगर अटेंड की हो, वो ख्वातीन गोलदायरा बनाती हैं, कदम पर हाथ रखती हैं, गाने गाती हैं, सर पर जिसको हम कसाबा कहते हैं बनती हैं, वो
वही है ना, इस यूरोप में यही है ना। और क्या, नेहरू खुद कहता था कि ये सेंट्रल, ये इसका सेंट्रल एशिया का कल्चर है, कश्मीर इंडिया का नहीं है, ये समावार, ये फेरन वगैरह, ये सारी चीज़ें जो पहनते हैं कश्मीरी, कश्मीर के लोग। ये आपने मस्जिद का नहीं देखा, आपने ये जो है इसका जो ऊपर होता है ये गुंबद सा, उस तरह का नहीं है ये, ये वो उधर का है अपना, अगर आप देखें इसको सेंट्रल एशिया का, इस तरह का वो टीन के जो बनता है। ये हिंदुस्तान इसको ख़त्म करना चाहता है, मोदी इसको ख़त्म करना चाहता है, आरएसएस इसको ख़त्म करना चाहता है, वो ग्रोह इसको ख़त्म करना चाहता है, जिस कश्मीर की बैठे हैं शाह साहब, बैठे हमारे वजीर, ये बात करते, मैं करता हूँ बात इनसे, या और जो भाई जो कश्मीर के अंदर गए हैं जिनके ओरिजिन उधर है, ये 10 साल के बाद ये कश्मीर नहीं होगा, तो इस्माइल साहब ये नहीं होगा, फिर किस कश्मीर की बात करेंगे आप, कौन सा कश्मीर। इसलिए कि आपको देखिए, पता नहीं पाकिस्तान में हुक्मरानों को क्या हो गया, मेरी समझ से बालत आ रहा है, डर गए, कोई आफत टूटने वाली इनको। वो भाई पाकिस्तान छोटा मुल्क नहीं है, पाकिस्तान बहुत बड़ा मुल्क है, 21 करोड़ का मुल्क है वो, उसको कोई नहीं नजरअंदाज कर सकता। हाँ, अगर आप अपने आप को खुद ना समझे तो एक अलग बात है, बनी अगर आप बिठाएंगे ना वजारत खजाना में, कुछ ही नहीं मिलेगा आपको, ये मेरी बात याद रखें, मैंने देख लिया है। इसलिए मैं आपसे कहना चाहता हूँ, उनको कहना चाहता हूँ, इधर से कुछ पेपर बनाए तैयार करें, ये पते शायद चलती लगी जाती हैं, कि खड़े हों अपने पाँव पर, डरे मत कि अमेरिका नाराज हो जाएगा, आज हमें शायद इतनी सपोर्ट नहीं मिलेगी। दूसरा जो आपने खालिद साहब ने जो नाइन था ना आपका नाइन, उसको एक्सपायर करने की जरूरत है, उसे सिर्फ एक ही चीज, उसके अंदर बहुत सारे मान्य हैं कि नाइन के अंदर, बल्कि मुझे एक वो आप ऑप्शंस की बात कर रहे थे ना, तो मुझे किसी ने एक वो भेजा, उस पर अब आ गया, याद आ गया, ये व्हाट्सएप पर एक मिडिल एज आदमी, वो उसको पूछता है कि तेरे पास दो ऑप्शन हैं, ऑप्शन वन कहता है कि तुम्हें अपनी बीवी के साथ सारी उम्र जिंदा रहना पड़ेगा, ऑप्शन बी वो कहता है बी बी बी, बात ये है, ये अमन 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 भाई छोड़ो इसको, इधर ऑप्शन बी भी है, आपको मुख्तलिफ ऑप्शन, यू हैव टू एक्ट ऑन डिफरेंट ऑप्शन। आप लोग नाराज तो नहीं है कोई, इधर लोग खुश हुए होंगे हैं। तो मैंने अपनी बीवी को सुनाया था, उसे बड़ी आंखें निकाल के घूर कर मुझे देखा, मैंने कहा ये वैसे है। तो मैं जो आपसे अर्ज करना चाहता हूँ, तो मैं जो आपसे अर्ज करना चाहता हूँ वो ये है कि आपको मुख्तलिफ ऑप्शन पर काम करना पड़ेगा, कुछ डिप्लोमेटिक होगा, कुछ और होगा, कुछ और होगा, कुछ और होगा, कुछ और होगा, यानी एक ऑप्शन देखा ना, एक ऑप्शन नहीं ना चल सका, 58 मुल्क जी हमारे साथ, 3 ही निकले, 16 में ही पूरे कर पाए। एक तो ये आपके तवज्जो से, मैं अपने जो हमारे मोहसिन हैं, हमारे मुरब्बी हैं, पाकिस्तान के बगैर हम कुछ नहीं कर सकते, कश्मीरी नहीं कर सकते कुछ भी, इसमें कोई शक की बात है, पाकिस्तान की सपोर्ट चाहिए, पाकिस्तान के लोगों की सपोर्ट चाहिए, यहाँ कुछ खुश फिक्र जो है वो पाकिस्तान के अवाम के हवाले से जो गुफ्तगू करते हैं, कश्मीरियों को ये बात नहीं करनी चाहिए, ये मेरी बात याद, बड़ा नुकसान होगा आपका, ये भी अगर आपके साथ रहे तो कौन मोदी होगा आपके साथ, ये कश्मीर की जदोजहद के लिए पाकिस्तान की तायद हमायत वहाँ के लोगों की, हर कोई हुकूमतें किसी को भी कमजोरी दिखा सकती हैं, दिखाती रहती हैं ना, या भी ये बात कर रही है, घूमते और होती है, पब्लिक और होती है। तो वो जो मैं आपसे अर्ज करना चाहता था कि ये इसको कभी यकसा ना करें, इसको इस बात को उनसे कहना चाहता हूं कि हम पर एतवार करें, एतमाद करें हम पर, कश्मीरी फेस बनाइए, किस तरह बनाना है, क्या करना है, क्या करना है, कैसे करना है, हमने अपना
वे फॉरवर्ड दिया, पेपर दिए उधर उसमें वजारत खारजा में, मजीद तैयारी कर रहे हैं इसमें। अब ये जो असल में जो चीज़ है, जो ये कॉन्फ्रेंसेज हो रही हैं, ये बड़ी बामकसद चीज़ें, बड़ी बामानी चीज़ें हैं। हमारे मुल्क में इसकी कदर नहीं है। इधर जो लोग आए, उनको अपनी चीज़ें पढ़ी हैं, कर कर उसको निचोड़ेंगे, कुछ चीज़ बनाकर उनको भेजनी है हमने, जिन्होंने आगे ये काम कर रहे हैं कि भाई ये राय है हमारी। तो ये बड़ी काम की चीज़ें, अगर इसको कुछ समझे। उधर जो बैठे हैं ऊपर, उधर भी बड़ा प्रॉब्लम है, वो कहते नहीं हमसे ज़्यादा कौन समझता है, ये एक बड़ा प्रॉब्लम इशू है भाई। आपसे ज़्यादा लोग समझदार लोग बैठे हैं, ज़रूरी है कि जो इलेक्ट होकर आते हैं तो वही समझदार है। मैं सोचूं नहीं नहीं, मुझसे ज़्यादा समझदार तो हल्के नंबर 5 पे है कोई नहीं। अगर ये सोचूंगा सबसे बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं होगा। कितने लोग हैं जो सिस्टम की वजह से नहीं आगे आ सकते। तो ये आपने ये कहा, इंशाल्लाह हमने, मैं दावे से नहीं कहता कि हमने इधर दूध और शहद की नारे बाई है, लेकिन ये कह सकता हूँ कि जो लोग सोच भी नहीं सकते थे कि उनको गवर्नमेंट जॉब्स मिलेंगे, अलग फंड उनको मिली है, उनको जगह मिली है, उनको कोई नहीं रोक सका आज़ाद कश्मीर में इस पिछले 3.5 साल के अंदर। ये मैं दावे से ही बात करता हूँ, वो पहले सस कमीशन हो या स्पेशल एजुकेशन हो, कोई नहीं रोक सकता। ये हमने इसका एहतमाम किया है, इसका अल्लाह ने कुरान में कहा है ना मुसलमान के लिए, जब तुम्हें हुकूमत में सबसे पहले का इंसाफ करो। पहले ये नहीं कहा था नमाज पढ़ो, अल्लाह नमाज ज़रूरी चीज़ है हमारे उसमें शामिल है, लेकिन उसको पता था, अल्लाह को पता कि यहाँ गैर मुस्लिम भी होंगे, का इंसाफ कायम करो। मैं ये नहीं कहता हमने वो कर लिया, मैंने नहीं कहा मेरे रास्ते मदीना बनाऊंगा तो बाप, ये गलत बात है ये, मैं वो दावा ना करूँ तो ना कुछ और बात करूँ। मेरी जो चीज़ बस में नहीं है, जो मैं कर नहीं सकता, तो फॉर्म था उसके पीछे लगा रहा। और रियासत मदीना के हवाले से भी एक बात आपको बता दूँ, देखिए मैं जो कह रहा था, जो हम हैं हमें वही अपने आप को बताना है। जो मैं बात कह रहा था कि हमें ऐसे बुलंद बांग दावे नहीं करने चाहिए, कौम को हम इतना ऊपर ले जाए कर पूछ ना सके, तो फिर जो है ना वो नफसियाती सरेंडर हो जाता है। बड़ा जुल्म हुआ जब ये कहा गया, आप क्या चाहते हैं मैं हिंदुस्तान पर हमला कर दूँ असम्बली में? इस जुमले की जरूरत कोई नहीं थी। दूसरा कहा कि अगर हिंदुस्तान ने आज़ाद कश्मीर पर हमला किया, हम उसको तहस नहस कर देंगे, तो उनको जो मार रहा है उसके बारे में क्या कहते हैं आप, जो परली तरफ है उनको मारने की उसको खुली इजाजत है? क्या है आज़ाद कश्मीर? अगर वो ना रहे तो आज़ाद कश्मीर क्या है जी? छोड़े इसको, आज़ाद कश्मीर वो कश्मीर ना रहा तो आज़ाद कश्मीर क्या है? कुछ भी नहीं है। तो बात चीज़ें ऐसी हैं जिसको आप ये ऊपर इतना ले जाए। गुजारिश आपसे करना चाहता था, जो आप हैं आपको वही करना चाहिए। ये अजीज मुबारक है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने की, उन्होंने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने की बात बताई कि एक चिड़िया और उसका नर जो था वो दरख्त की टहनी पे बैठा था, एक उधर से दरवेश आया, तो चिड़िया ने अपने नर को कहा कि ये हमें मारेगा, इसके हाथ में सोटी है। उसने कहा नहीं, ये तो दरवेश है, क्या करती हो तुम, ये कुछ शिकारी तो नहीं? वो बैठे, वो करीब आए, उसने सोटी मारी तो उसने वो नर मार दिया। चिड़िया चली गई हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास, उन्हें बुलाया उसने, देखो उन्होंने कहा ये तुमने क्या किया? उन्होंने कहा आराम की हालत में अल्लाह के नबी ये शिकार बना, बाकी ये हलाल था, मैंने मार दिया। हज़रत सुलेमान ने चिड़िया से कहा ये तो ठीक कहता है। उन्होंने कहा अल्लाह के नबी मेरा इस पर एतराज़ नहीं है क्यों मारा, मेरा इसकी कथा वजह पर एतराज़ है कि ये आया था दरवेश के और ये बन गया शिकारी, अगर ये शिकारी का ड्रेस पहना होता हम पहले चले गए होते ऊपर। तो इसलिए ये बातें, मैं ये बनाऊंगा तो मैं वो बनाऊंगा तो मैं फलाना बनाऊंगा, कुछ नहीं बनता इस मुल्क में, कुछ नहीं बनेगा। कार्ल मार्क्स ने कहा था कि इधर कभी इंकलाब नहीं आ सकता, दुनिया में वायद बोल गया ये, उसने ये कहा था। इसलिए कि यहाँ मुख्तलिफ मजहब है, मुख्तलिफ ज़बान है, मुख्तलिफ कल्चर है, यहाँ नहीं आता ना लीडरशिप एक हो सकती। इंडिया के बारे में से बात की, यहाँ आएगा रेवोल्यूशन के थ्रू, इस तब्दीली आएगी इस मुल्क के अंदर, रेवोल्यूशन से नहीं आ सकती। बहरहाल ये मेरा आज का टॉपिक तो नहीं है, लेकिन ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि मैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का, प्रिंट मीडिया का, हमारा जो सर्विस डिपार्टमेंट उसका, हमारी जो एडमिनिस्ट्रेशन है, कमिश्नर है, DIG है, डिप्टी कमिश्नर है, IPS का टीम का शुक्रगुजार हूँ, हमारे जो पॉलिसी रिसर्च फोरम का बड़ा शुक्रगुजार हूँ, इसी तरह से जम्मू कश्मीर लिबरेशन सेल की टीम का शुक्रगुजार हूँ, आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि आज के लोग इतनी तादाद में नहीं आते। भला आपसे कदम जिस तरह ये आगे आ गया, ये आपकी दिलचस्पी है उस काज के साथ।
तो मैं अपने आई एम ऑल्सो वेरी ग्रेटफुल टू पीपल हु हैव कम फ्रॉम अब्रॉड दे हैव टॉक्ड हियर दे हैव वी हैव लिसन्ड देयर एंड इट्स वैल्युएबल आइडियाज एंड इंशाल्लाह वी विल मेक इट पॉसिबल दैट वी शुड फ्रेम अ पॉलिसी दिस आईपीएस एंड पीआरएफ वी कैन प्रेजेंट इट टू द फॉरेन ऑफिस टू अदर ऑल्सो स्टेक होल्डर्स दैट दिस इज द राइट स्ट्रेटजी फॉर दिस इशू ऑफ जम्मू एंड कश्मीर आई अगेन थैंक यू और आखिर में कुछ शेर पढ़कर मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा चूँकि वो मेरी तकरीर का हिस्सा होता है ये सेमिनार है नहीं है इजाज़त है जनाब शेर कुछ पढ़ने वो मैं तरन्नम से पढ़ता हूँ नहीं चार पढ़ूँगा मैं ये दादा नुसरत खान साहब के कश्मीर के हवाले से रूह का जख्म पुराना है मगर ताज़ा है ये 72 साल हो गए जी रूह का जख्म पुराना है मगर ताज़ा है यही आशुफ्त सरी देगी असीरी से निजात सर सलामत हो तो ये दीवार भी दरवाज़ा है यह लस्सी नहीं रहेगी हमारे से सलामत है इंशाल्लाह ये टूटेगी लाइन ऑफ कंट्रोल एक बर के बला कोंग गई सारे चमन पर तू खुश है कि मेरी शाख नशे मन जली है सुरखुरु मिल्लत बैजा को किया तुम्हें यूं कश्मीरियों के लिए सुरखुरु मिल्लत बैजा को किया तुमने मैं बेहैरत हूँ अकवाम जहाँ आज की रात और ये आपके लिए है ये नवाबदार अपना नवाबदार साहब की तरफ से वक्त ने दी है तुम्हें चारागरी की मोहलत वक्त ने दी है तुम्हें चारागरी की मोहलत आज की रात फसीह आज की रात मसीह हाँ फजा फजा आज की रात ये आपके लिए जी शुक्रिया आपका सबका बहुत शुक्रिया दो तीन मिनट